थोड़ी सी रिक्वेस्ट है, बस थोड़ा सा करीब आ जाए तो अच्छा लगेगा। हाँ, क्योंकि सब परिवार के है ना, कोई बाहर से तो है, तो आ जाइए ना। क्योंकि कहते हैं रहोगे चौखट से दूर तो खोना ही खोना है, और उधर मिट्टी ही मिट्टी है, माँ के दरबार में सोना ही सोना है। आप ही आ जाओ। हाँ, भले कुर्सी लेके चले आओ, लेकिन आ जाओ और चप्पल उतार दो, क्योंकि दरबार में चप्पल पहन के नहीं बैठा जाता है। हाँ, आइए मिल के गाते हैं। ओ मैया मेरे घर आएगी कभी ना कभी, मैया मेरे घर आएगी, या तो मुझे को बुलाएगी। ओ मैया तेरे घर आएगी, या तो मुझे को बुलाएगी। ओ माँ हमारे घर आएगी, ओ मैया मेरे घर आएगी। अच्छा, विश्वास है कि मैया आपके घर आएगी। हाँ, क्योंकि भावना में अगर भाव नहीं तो वो भावना बेकार है, और भावना में जरी सी भाव आ जाए तो बहुत से बेड़ा। तो आइए उठाइए दोनों हाथ, उम्मीद करके बुलाते हैं मैया पर। कहना है क्या? ओ मैया मेरे घर आएगी, सबकी बिगड़ी बनाएगी, मैया मेरे घर आएगी, वो या तो मुझे को बुलाएगी कभी ना कभी, या तो मुझे को बुलाएगी कभी ना कभी, हमारे घर आएगी कभी ना कभी, हमारे घर आएगी कभी आई है कि नहीं आई है? आज तो भैया आई है, और हमारे दिलो दिमाग में भैया समाई भी है। किसके किसके दिलो दिमाग में माँ समा गई है? तो बोलो ना। मैया जब आई थी तो आंखों में
देखिए, ये जरूरी नहीं कि भक्त हजार हो, है ना। भक्त दो हो लेकिन सुनने वाले हो और भक्ति वाले हो। हजार भक्तों की जरूरत नहीं है, क्योंकि हजारों में जो भीड़ होती है ना वो बात नहीं होती है। भक्त अगर चार होते हैं तो आनंद आता है दरबार में, क्योंकि सुनने वाले जब होते हैं तो सुनाने में भी आनंद आता है। बोलो सच्ची दरबार की, हाँ ताली बजा के कहो। बहुत से भक्त ऐसे होते हैं जो माँ के दरबार नहीं जा पाते, तो भक्त से मैया भी कहती है कि जब मुझे नहीं बुला पा रहे तो कम से कम मेरे दर ही आ जाए, तो कौन कौन अपने घर बुलाए, क्योंकि माँ हम आपके दरबार नहीं जा पा रहे, शायद हम उस लायक नहीं है, लेकिन आप तो हमारे घर आ सकती हो। हाँ आते को बोलो और बेटी बेटा की बता के कहो, मुझे बुलाने चाहिए मेरे घर आ जाओ, ताली बजाइए ना।
अच्छा ये बताइए कौन कौन चाहता है कि भैया हमारा हाथ पकड़ ले? सब चाहते हैं। अच्छा लग रहा है आज ही आज व्रत टूटा है सबका? हाँ कि अभी भी व्रत चल रहा है? अभी तो नौमी है, बाकी है। जैसे कि नौमी लग गई है, बोलो सच्ची दरबारी की तो मिलके कहो मेरे साथ क्या? पकड़ लो हाथ मैया जे, पकड़ लो हाथ मैया जे, मंदिर में अपने हमें रोज बुलाते हो, मंदिर में अपने हमें रोज बुलाती हो, पर कभी कभी तुम हमसे मिलने नहीं आती हो, बुलाती हो, अच्छा कौन कौन इसको अपने माँ मानता है? आप कहाँ कोई है? नींद आ रही है? अच्छा इतनी मगन हो गई है कि बिल्कुल कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कौन कौन इनको अपना माँ मानता है? हाँ किसकी किसकी माँ है? एक माँ वो होती है जिन्होंने हमें जन्म दिया है, एक माँ ये है जिन्होंने पूरी सृष्टि बनाई है। हम लोग सच्चे दरबार की एक बार मिलकर लाइन मेरे साथ गाइएगा। दुर्गा है मेरी माँ, दुर्गा है मेरी माँ, थोड़ी सी आवाज और तेज हो सकती है। दुर्गा है मेरी माँ, अम्बे है मेरी माँ, दुर्गा है मेरी माँ, दुर्गा है मेरी माँ, दुर्गा है मेरी माँ, बोलिए दुर्गा है मेरी माँ। किसकी किसकी माँ है? सबकी है ना? एक बार उठाओ दोनों हाथ और ताली लगा के बोलिए मेरी वो 15 अगस्त 26 जनवरी को आज हम भक्तों का झंडा ऊंचा उठाओ, दोनों हाथ उठा लीजिए आप भी, हाँ उठा के और ताली साथ
सच्चे दरबार की। बोली दुर्गा मैया की। आनंद आया? एक बार मेरे भाइयों के लिए जोरदार ताली बजाइए। क्या बात है, बोली सच्चे दरबार की। अब झूम के नाच के मनाएंगे कि ऐसे ही